तो ये है धनिया, इसको ले जा रही हूँ दाल और सब्जी के लिए। और हमने धनिया की आधी गुड़ाई दे दी है, आधी हम कल देंगे, हमारे को टाइम बहुत कम होता है सुबह शाम। तो इसको ले जाऊंगी सब्जी और दाल में डालने के लिए। खुशबू बहुत छोड़ रहा है। ये है बारीक वाले धनिया का बीज, बहुत अच्छा बीज है, क्योंकि जो मोटा धनिया होता है उसकी खुशबू नहीं आती, उसकी खुशबू इतनी अच्छी नहीं आती जितनी अच्छी इसकी आती। बहुत अच्छा लग रहा है। और हमने ना बहुत धनिया बीजा है, पूरी गर्मियों में हम धनिया बीजते ही रहते हैं सब्जी दाल के लिए। हर चीज़ में धनिया पड़ता है और अच्छा लगता है सारी चीज़ों में जब धनिया पड़े। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है।